हेलो फ्रेंड्स, वेलकम अगेन टू सीमाज कुकिंग डिलाइट्स। आज हम एक काढ़ा बनाने जा रहे हैं। काढ़ा आप ये कोरोना के पीरियड में भी ले सकते हैं, जिससे कफ वगैरह का समस्या नहीं होगी। और ये आप वेट लॉस वगैरह करना चाहते हैं उसके लिए भी आप ये पी सकते हो। तो सबसे पहले यहाँ पे मैंने ये 100 ग्राम अलसी के बीज लिए हुए हैं, जिसे हम फ्लेक्स सीड्स कहते हैं। यहाँ पे 50 ग्राम सफ़ेद तिल, 25 ग्राम सौंठ पाउडर, 5 ग्राम ये लवंग है, 10 ग्राम मिरी, 5 ग्राम दालचीनी और ये हनी। तो सबसे पहले कढ़ाई गरम हो चुकी है, हम इसे सभी चीज़ों को 1 मिनट भून लेंगे। इसे ज़्यादा नहीं भूनना है, 1 ही मिनट हमें इसे भूनना है। हम इसे 1 मिनट अच्छे से भून के ले लेते हैं। एक मिनट हो चुका है, अब हम गैस को बंद कर देते हैं और ये सभी चीज़ों को ठंडा कर लेते हैं। ये सभी चीज़ें ठंडी हो चुकी है। अब हम इसे मिक्सर में एकदम बारीक पीस लेते हैं। यहाँ पे मैंने पानी भी 1.5 गिलास, मुझे 1 गिलास का काढ़ा बनाना है तो मैंने यहाँ पे 1.5 गिलास पानी गर्म करने के लिए रख दिया है। तो अब हम इसे पीस लेते हैं। ये मैंने पीस के ले लिया है। अब हम इसी में ये सौंठ पाउडर मिला देते हैं और इसे भी एक 5 से 10 सेकंड के लिए मिक्सर में घुमा लेते हैं। ये सभी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो चुकी है। यहाँ पे पानी भी अपना उबल चुका है। अब हम इसमें ये 1 चम्मच पाउडर मिला देते हैं और इसे हम ये 1.5 गिलास पानी है, इसे हम 1 गिलास होने तक इसको उबालने के लिए रख देंगे। और ये बाकी का हम एक एयर टाइट कंटेनर में भर के इसे स्टोर करके रख सकते हैं। जब भी आपको रोज़ सुबह 1 ग्लास आप इसे पीजिए, आपको बिल्कुल भी कफ की वगैरह तकलीफ़ नहीं होगी। आलसी कफ के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है, प्लस बैड कोलेस्ट्रॉल के लिए भी बहुत ही फ़ायदेमंद है। तो आप ये पाउडर बना के रख दीजिए और रोज़ 1 चम्मच पी सकते हैं आप। अभी हम इसे अच्छे से एक 10 से 15 मिनट उबालने के लिए रख देते हैं। 10 मिनट हो चुके हैं और ये काढ़ा भी अभी अपना बन चुका है। अब हम गैस को बंद कर देते हैं और इसे थोड़ा सा ठंडा कर लेते हैं। काढ़ा अभी हमारा ठंडा हो चुका है। ठंडा मतलब थोड़ा सा पीने लायक वो गर्म है, एकदम भी उबला हुआ नहीं है। तो हम इसे अभी इतना पी सकते हैं। तो इसी में हम लगभग 1 चम्मच शहद मिक्स कर देते हैं और इसे अच्छे से मिला लेते हैं। अब हम इसे एक सर्विंग ग्लास में निकाल लेते हैं। तो रेडी हो चुका है अपना काढ़ा बोलिए या फिर वेट लॉस के लिए हम इसे यूज़ कर सकते हैं। और कफ के लिए तो ये बहुत फ़ायदेमंद है। और मैंने इसे छाना नहीं है क्योंकि हमने सभी चीज़ों को बारीक पीस लिया है, इसके लिए मैंने इसे बिल्कुल भी छाना नहीं है। हम एक बार ये पाउडर रेडी करके रखेंगे तो हमें सिर्फ उबालने के लिए इसे गर्म पानी में 1 चम्मच डाल के 1.5 कप पानी लेके उसको 1 कप होने तक हमें उबालना है। आप इसे रोज़ 1 गिलास पीजिए, आपको कफ की समस्या बिल्कुल नहीं होगी। तो आप इसे बनाइए, पीजिए, हेल्दी रहिए। थैंक यू।